हेलो दोस्तों, हमारे टच मोबाइल यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आइए हम लोग को बताते हैं वीवो Y21 में साउंड को और ज़्यादा तेज कैसे करते हैं। ठीक है दोस्तों, जो कंपनी देता है उससे भी और ज़्यादा तेज। आइए हम लोग बताते हैं आप लोगों को। पहले सेटिंग को स्टार्ट करेंगे। जब तक से मैं सेटिंग ढूंढ रहा हूँ तब तक से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। बेल आइकन घंटी दबा दीजिएगा। उसके बाद हम साउंड पर जाएंगे। साउंड के बाद इसको नीचे देखेंगे तो ये लिखा है ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट। इस पे हम लोग क्लिक करेंगे और ये जो लिखा है इसको हम लोग ऑन कर देंगे इसको। फिर यहाँ पे देखिए लिखा है अंडर 30 ईयर ओल्ड 60 ईयर 60 ईयर, तो आप लोगों को अबाउट 60 ईयर कर देंगे तो ये ज़्यादा और हो जाएगा। ठीक दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना।